खांसी नज़ला जुकाम का इलाज मेरे भाइयों, खांसी नज़ला जुकाम का बेहतरीन इलाज। और अब तो आगे मौसम बदल रहा है, उसके लिए बेहतरीन इलाज 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लो, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लो, 3 तुरियां लहसुन की लो और 3 इंच की 3 डंडियां दालचीनी की लो। 2 कप पानी में डालो, इतना पकाओ, इतना पकाओ, 2 कप में से 1 कप रह जाए, उसको छान लो, उसमें 1 चम्मच शहद मिलाओ या थोड़ा सा गुड़ मिलाओ। मेरे भाइयों, सुबह शाम पियो, बेहतरीन इलाज है खांसी का भी, नज़ले का भी, जुकाम का भी।